मुझे आम खाना है। ओए बच्चे, तुम आम खाने की बात कर रहा है, मैं तुझको खा जाऊंगा। अरे पुलिस जल्दी आओ, मेरे बच्चे को भूत ले गया। जल्दी बताओ भूत कहाँ है? पुलिस जी, इस आम के अंदर भूत मेरे बच्चे को ले गया। अभी मैं इस आम के अंदर देखता हूँ। अरे बाप रे, इसमें तो सांप है। चलो इस तरबूज के अंदर देखता हूँ। अरे बाप रे, इसमें तो टाइगर है। चलो इस एप्पल के अंदर देखता हूँ। इसे देखने से पहले आप भी अपने मम्मी से सच्चा प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो एप्पल के अंदर देखता हूँ। पुलिस, मुझे छोड़ दो, अब से बच्चा